हेलो दोस्तों। हाल ही में गूगल ने भारत में भूकंप की चेतावनी देने वाली सेवा लॉन्च की है। ये एक ऐप है, आपको ध्यान रखना है। गूगल ने भारत में एंड्रॉयड यूजर्स के लिए भूकंप की चेतावनी देने की सर्विस पेश की है, जो स्मार्टफोन की सेंसर की मदद से भूकंप का अनुमान लगाती है। इसके लिए यूजर्स को वाईफाई या मोबाइल डेटा कनेक्टिविटी, एंड्रॉयड अर्थक्वेक अलर्ट्स और लोकेशन सेटिंग को इनेबल करना होगा। एंड्रॉयड 5 के ऊपर के सभी वर्जन्स में ये सेवा मिलेगी। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये करंट के दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। गूगल ने लॉन्च किया है भूकंप की चेतावनी देने वाली सेवा। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।